घर में आ गए खाने पीने के वांदे तो अपन आ गए जंगल कुड़वे के फूल के तोड़ने खांदे। वाह भाऊ वाह, क्या कविता कही है तूने। अबे कविता को मार गोली, पहले थैला निकाल। थैला तो घर पे भूल गया। अबे साले तेरे को बोला था ना ध्यान से थैला लाना करके। अब साले तेरी टी शर्ट निकाल। भाऊ अगर शेर आया तो कैसा करेंगे? शेर आएगा तो तेरे को क्या दिक्कत है? तो दिक्कत तो हम दोनों को है। तू तो शेर को दिखेगा नहीं, इतना काला चाहिए क्योंकि। अबे शेर की आवाज, लगता है शेर ने अपने को देख लिया। अपन शेर से तेज नहीं भाग सकते। अब कैसा करेंगे भाऊ अपन? मेरे पास एक आइडिया है। गमछा निकाल, गमछा निकाल, गमछा निकाल। प्रभात पार पास में कर, पास में कर। इससे बहुत तेज भागता है इंसान। जल्दी पकड़। अबे संतोष भाग, या मरेगा साला। धीरे धीरे भाग के जल्दी भाग। संतोष भागना रे। भाऊ रुक जा, शेर आएगा। भाग, संतोष भाग। भाऊ अबे संतोष भागना रे। गुड बाय, गया।